एक स्याह रात गांव में अजीब साए मंडराने लगे। छोटी ने सपना देखा, चीकू की आत्मा जंगल से उसे बुला रही थी। सुबह वह उसी जगह पहुंची जहां चमत्कारी पत्थर अब टूटा पड़ा था। तभी झाड़ियों से एक रहस्यमय अंधा बूढ़ा निकला और बताया, चीकू की आत्मा अब काले जिन्न की कैद में है। डर के बावजूद छोटी एक गुफा में घुसी। वहाँ उसे चीकू दिखाई दिया, मगर अब उसकी आंखें लाल थी और वो पहले जैसा नहीं रहा। क्या छोटी चीकू को बचा पाएगी? क्या चीकू अब भी वही है जो पहले था, या अब वो भी अंधेरे का हिस्सा बन चुका है?